Hi everyone, I am Dr. Jasleen Roda, consultant neonatologist and pediatrician at Amandeep Medicity Hospital, Amritsar. Friends, today I am going to talk about a very important topic, COVID in newborn. With the news of third wave coming in and the speculation that the third wave may be more infective to the kids as they have not been immunized or vaccinated and there have been less case reports, COVID in newborns in current scenario is a very real risk that we are will probably face. So COVID in newborns can occur from the mothers or from the caregivers who are surrounding them. COVID in newborns is a real threat, my friends, and we have to be totally prepared to handle it. COVID in newborns can occur from their mothers or the caregivers who are surrounding them. Many people come to wish and congratulate the new mother, but they may be the harbinger of COVID-19 infection. So again, I'll tell you, friends, prevention is the cornerstone of management of COVID-19 in newborns. The protection starts before you become pregnant. If you are planning a pregnancy, make sure that you get vaccinated. Just because you are planning a pregnancy does not mean that you should not get yourself vaccinated, because that will protect you also and your unborn baby also from COVID-19 infection. If you are pregnant, follow COVID appropriate behavior. Make sure that you wear a proper mask. You wash your hands and sanitize your hands frequently before going out and coming in. Avoid family functions, avoid parties, don't go for marriages or go for your birth showers. The baby showers and god bharai can wait till the time you and your baby are out of the danger zone. So, in spite of all the precautions, the mother can get infected or other caregivers can become infected. Pregnancy and COVID are a worrisome combination. We do not know till now ki how COVID can infect in utero. But till now, all the reports say that the vertical transmission of the baby, matlab garbh ke andar hi bacche ko COVID-19 infection hone ke chances kafi kam hai. Aur agar hote hai, toh it does not cause much infection. The complications occur because of the fever, because of the respiratory distress in the mother, or because of your desaturation in mother. Just because mother mein COVID-19 infection ho gaya hai, toh uska matlab ye nahi hai ki hum प्रेगनेंसी टर्मिनेट कर देंगे और मदर का सी सेक्शन कर देंगे. अगर मदर को कोई प्रॉब्लम आ रही है, देन गायनेकोलॉजिस्ट इज द बेस्ट जज टू डिटरमाइन कि बच्चे को इंट्रायूटराइन रखने की ज़रूरत है या हम बाहर भी निकाल सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द मदर्स जेस्टेशन एज, डिपेंडिंग अपॉन द ऑब्स्टेट्रिकल रिस्क. द गायनेकोलॉजिस्ट विल डिटरमाइन कि मदर का सी सेक्शन होना है या नॉर्मल डिलीवरी होनी है. हो सकता है मदर को कोविड के साथ साथ कोई और प्रॉब्लम भी आ जाए जिसकी वजह से सिजेरियन करना पड़े, बट कोविड इज़ नॉट एन इंडिकेशन जिसकी वजह से हम सिजेरियन सेक्शन करें. अब बेबी बॉर्न हो गया है तो हमारे पास दो सिचुएशंस रहती हैं कि बेबी एसिम्प्टोमेटिक है या सिम्टम आ रहे हैं. एसिम्प्टोमेटिक बेबी का मतलब है कि बेबी बिल्कुल तंदुरुस्त है, बिल्कुल हेल्दी है, बच्चे को सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं आ रही और बच्चा अच्छे से खेल कूद रहा है. ऐसे बच्चों का हम विद इन 24 आवर्स COVID-19 टेस्ट कराते हैं. वो अगर पॉजिटिव आता है तो जनरली हमारी ट्राई रहती है कि मदर और बेबी को इकट्ठे रख के केयर किया जाए और मदर डायरेक्टली अपना दूध पिलाए और मदर ही बच्चे की केयर करे इफ़ शी इज़ वेल अनाफ टू टेक केयर ऑफ द बेबी और उनको एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट ऑफ सपोर्ट नहीं है तो. बट बेबी का अगर टेस्ट नेगेटिव आता है तो वी प्रेफर कि मदर और बेबी रहें चाहे एक ही कमरे में, बट दे शुड बी फिजिकली सेपरेटेड. फिजिकली सेपरेट का मतलब कि जो बेबी का बेड है मदर के बेड से 6 फीट की दूरी पे, यानी 2 मीटर की अपार्ट होना चाहिए. अगर ऐसा दूरी बनाने में दिक्कत है तो हम बीच में कर्टन भी लगा सकते हैं. फीडिंग के लिए कोशिश रहती है कि मदर डायरेक्टली अपना ब्रेस्ट फीड दे, बट शी शुड मेक श्योर दैट उनका फेस अच्छे से कवर्ड है, उन्होंने हैंड सैनिटाइज किए हैं एंड शी इज़ क्लीन हर ब्रेस्ट ऑल्सो एंड शी इज़ फॉलोइंग कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर. एक छोटे बच्चे को, 2 साल से कम रादर बच्चे को, मास्क लगाना या फेस शील्ड लगाने के लिए कोई भी रिकमेंड नहीं करता, बिकॉज इट विल इंक्रीज द चांसेस ऑफ SIDS, दैट इज सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम.
अगर मदर बच्चे को डायरेक्टली दूध पिलाती है तो दैट इज द फर्स्ट वैक्सीनेशन ऑफ दैट बेबी, उससे बच्चे का इम्यूनिटी लेवल बढ़ता है एंड बच्चा इज प्रोटेक्टेड फ्रॉम द इन्फेक्शन। पर अगर मदर सिक है और वो अपना ब्रेस्ट फीड नहीं करा सकती तो एक्सप्रेस ब्रेस्ट मिल्क ले सकते हैं। जो इंसान या केयर गिवर या स्टाफ या डॉक्टर बिल्कुल ठीक हैं वो मदर का मिल्क एक्सप्रेस कर सकते हैं एंड द नर्स और द केयर गिवर कैन फीड दैट फीड टू द बेबी आफ्टर द फीड हैज़ बिन कलेक्टेड इन अ कोविड अप्रोप्रिएट प्रिकॉशंस के साथ हम वो फीड कलेक्ट करें। अगर मदर को फीड ही नहीं आ रहा देन फॉर्मुला फेड कैन ऑल्सो बी गिवन टू द बेबी। सेकेंड केस सिनेरियो कम्स द बेबी सिम्टोमैटिक। न्यूबॉर्न्स में कोविड के कुछ ऐसे सिम्टम्स रहते हैं जैसे टेम्परेचर की इंस्टेबिलिटी होना, मतलब बच्चे को या तो फीवर आ सकता है या बच्चा अनड्यूली ठंडा भी हो सकता है, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत आ सकती है, बच्चे की सैचुरेशन फॉल हो सकती है, बच्चा नीला पड़ सकता है, बच्चे को सीजर्स भी आ सकते हैं, बच्चे को कार्डियक कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, बच्चे की हार्ट में इन्फ्लेमेशन हो सकती है एंड आपका पेरिकार्डाइटिस कार्डाइटिस आपके कॉर्नरी एनरिज्म्स भी बन सकते हैं, कुछ बच्चों को स्किन पर रैश भी आ सकते हैं, बच्चे फीड लेने से इनकार भी कर सकते हैं या बच्चे सुस्त हो सकते हैं अगर बच्चे को कोविड 19 इन्फेक्शन हो तो। अगर कुछ भी ऐसे सिम्टम्स आते हैं विद इन फर्स्ट 28 डेज तो आप अपने बेबी को फटाफट से कोविड 19 के लिए टेस्ट करवाएं। जो कोविड 19 का टेस्ट बच्चों में भी नेजोफेरिंग से या ओरोफेरिंग से या गले से लिया जाता है एंड दैट इज टेस्टेड बाय RT-PCR मेथड। इफ योर बेबीज टेस्ट इज पॉजिटिव द बेबी इज शिफ्टेड टू अ कोविड पॉजिटिव NICU, मतलब जिसमें NICU उस वो वाला NICU जिसमें सिर्फ कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स ही देखे जाते हैं। कोविड पॉजिटिव और कोविड 19 नेगेटिव पेशेंट्स को एक ही NICU में नहीं रखा जाना चाहिए बिकॉज क्रॉस इन्फेक्शन का या क्रॉस कंटामिनेशन का रिस्क बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, तो इट कैन इन्फेक्ट द अदर पीपल ऑल्सो जिनको कोविड 19 नहीं है। सो ट्रीटमेंट क्या रहता है? ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल बच्चों का सिम्टोमैटिक रहता है। अगर बच्चे को सांस लेने में दिक्कत है तो बच्चे को CPAP पे या NIV पे, या अगर बच्चे को सिवियर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है तो बच्चे को इंट्यूबेट करके वेंटिलेटर पे भी रखा जा सकता है। उसके अलावा अगर बच्चे को हार्ट की प्रॉब्लम है तो हम आइनोट्रॉपिक ड्रग्स और सपोर्टिव ट्रीटमेंट ही देते हैं। अगर बच्चे में सिवियर कोविड 19 इन्फेक्शन है तो अंडर लिमिटेड सर्कमस्टांसिस विद द अप्रूवल ऑफ USFDA एंड CDC एंटीवायरल्स एंड स्टेरॉइड्स में बी गिवन बट दे आर अंडर अ रिस्ट्रिक्शन पॉलिसी। फ्रेंड्स, कोविड से बच्चे को बचाना ही द बेस्ट मेडिसिन है बिकॉज हमारे पास लॉन्ग टर्म स्टडीज़ भी नहीं है कि अगर न्यूबॉर्न में कोविड 19 हो रहा है तो कैसे बिहेव करेगा लॉन्ग टर्म। हो सकता है बच्चे को कोई ना कोई हार्ट की प्रॉब्लम रह जाए लॉन्ग टर्म, हो सकता है बिकॉज ऑफ लंग रीमॉडलिंग आपके बच्चे को लॉन्ग टर्म चाइल्डहुड एस्थमा का रिस्क रहे या बच्चे को सीजर्स का रिस्क रहे। सो फ्रेंड्स, प्रोटेक्ट योर प्रेग्नेंट मदर्स, प्रोटेक्ट द बेबीज, घर में ज़्यादा गेस्ट को मत बुलाइए, बहुत सारे लोग ना आए बच्चे से मिलने, एंड ओनली लिमिटेड नंबर ऑफ बेबीज और लिमिटेड नंबर ऑफ पर्सनल के साथ ही हम अपने बेबी की आने की खुशियाँ मनाएं। सो फ्रेंड्स, विद दिस आई एंड माई टॉपिक एंड टेल यू प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। Stay protected, stay safe. Thank you.